यह है एक्टिवा 3G 5G है, एक्टिवा 5G। इसका गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है, ये चक्कर नचाने पे जो है कि धक धक का आवाज़ आ रहा है। ठीक है, अभी मैं इसको खोल के देखता हूँ कि इसमें क्या क्या ट्रेबल है। ठीक है, 11 नंबर पिलर स्वयंवर मैरिज हॉल के पास, सोनू ऑटो वर्कशॉप। बाकी खोलने के बाद आपको बताता हूँ। बेरिंग निकालने के लिए जुगाड़ बना रखा है। तो फाइनली आपको बताए थे कि गियर बॉक्स खोल के बताते हैं। तो एक्चुअली इसमें ट्रेबल है कि गियर बॉक्स का पिनियम जो है, ये देखिए पूरी तरह से ढक हो गई है, कट गई है। तो इसको अब हमें चेंज करना पड़ेगा। ये भी कट गई है, इसका जो सॉफ्ट है क्लच शू का ये भी कट चुका है, पूरा हालत ख़राब हो गई है। और इसका बैरिंग भी ख़राब हो गया, बहुत ज़्यादा ढक हो गया है। तो हम मार्केट जाते हैं और मार्केट से फाइनली लेकर आकर फिट करते समय आपको दिखाएंगे कि क्या इसका प्राइस है और क्या नहीं। ये सॉफ्ट कंट्रोल है, 395 रुपया MRP। गियर कंट्रोल है 461 MRP, 6202 बैरिंग है। इसका 95 रुपया, 6004। ये सब बैरिंग चेंज करने वाले हैं, ये बाल से भी ये पैकेट चेंज करके फिर दिखाते हैं इसका आवाज़। हेलो भाई, लाइक एंड सब्सक्राइब करेगा टेल रॉक्स को। ये कंप्लीट हो गया है। ठीक।